सो हे गाइस, वेलकम टू आवर न्यू व्लॉग। तो आप कैसे हैं? हम तो बहुत अच्छे हैं। देखो यहाँ पे डुग्गू क्या कर रहा है, बस ये सोता रहता है। इसके पास सोने के अलावा कोई और काम नहीं है। और डुग्गू, डुगी, कितना सोगी तुम? सुबह सोना, शाम सोना, रात में सोना। क्यों सोना है इतना? गाइस देखो इसके कराटे सुनो। भाई नाइट ड्यूटी करके आया ये, नाइट ड्यूटी कराटे। देखो तो डुग्गू चला गया ऊपर। ऊपर देखते हैं डुग्गू क्या कर रहा है। भाई ऊपर आ गया धूप में। ये धूप ले रहा है, धूप ले रहा है भाई, पूरी धूप लेने आया। और ये देखो मेरे पास ये थोड़े से रोज थे। देखो डुग्गू रोज डे आज। जल्दी से लेके आ डुग्गू, लेके आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, लेके आओ डुग्गी। मेरे पे कूदेगा क्या? फेंकू? लो, ये लो, ये लेके आओ, लेके आओ, लेके आओ जल्दी। वो क्यूट। आजा, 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 जल्दी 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 आ, जल्दी आ, जल्दी आ। हाय कितना सोना है ये बच्चा, कितना सोना बच्चा है। आजा चलो खेलेंगे, आजा बॉल से खेलेंगे, बॉल से। आजा डुगी, डुगी ले। इसको चार्ज कर दूं, फिर इससे खेली खेली करना, ठीक है? अभी खेलोगे रियो? डुगू अब खेलेगा? अभी खेलना है। चार्ज नहीं है इसके अंदर, चार्ज लगाने दे मेरे को। देख चार्ज लगा रही हूँ, आजा देख, देख तेरी बॉल चार्ज लगेगी। तू चल चार्ज लगाना सीख जा। ऐसे लगाते, देख देख वे, ऐसे लगाते, देख देख ले, देख ये चार्जर है। ये जो इसकी पिन होती है ये वाली, ये इसके अंदर लेनी नहीं है, बॉल पिटाई हो जाएगी। इसको पिन को इसके अंदर ऐसे डाल देते हैं। देख ये देख, ऐसे करके बॉल से खेलना है। तो चार्ज नहीं है अभी इसके अंदर। देख चार्ज होगी, अभी चार्ज हो जाए फिर खेली खेली करेंगे इससे। 5-10 मिनट रुक जा, थोड़ी सी चार्ज होने दे। ये देख चार्ज हो रही है ना, इसकी आइस देखो। इसको ये बॉल बहुत पसंद है, मैंने ऑर्डर करके मंगाई थी इसके लिए, खेलने के लिए। मज़े करता है इससे, ये खेलता है। देखो ये कैसे पड़ा हुआ है, देखो ये कैसे पड़ा हुआ है। ऐसे करेगा घर की रक्षा तू? ऐसे करेगा घर की रक्षा? ऐसे सो के? एक चीज दिखाती हूँ आपको, देखना अभी। पैर सीधा कर लेगा ये। पैर सीधा जाते हैं इसको, अभी देखना। मजे आते हैं डॉग्स को ना, ऐसे जब इनके पेट पे खुजाते हैं। वो आराम से सो रहा है ऐसे करके, बंदर की तरह, बंदर की तरह सो रहा है। मेंढक है मेंढक, देखना कैसे आदमियों की तरह सोता है। डुग्गू खाएगा आलू का पराठा, डुग्गू खाएगा आलू का। मैं खा लूं? आ आ आ आ मैं खाऊंगी, मैं खाऊंगी। ड्रामे तो चाहिए इसको। पहला गला नहीं खाता ये, देखो आप, ये गंदा बच्चा हो गया। जल्दी खाओ, मैं खा लूंगी, मैं खा लूं। आ ये पहला गला खाएगा ही नहीं, देखो दूसरा खा लेगा। अभी देखना, मैं दूसरा तोड़ के दूंगी ना, वो खाएगा। देखना आप लोग, ये ले,
ये ले खा ले, ये देखो इसको खा लेगा, देखो देखा खा लिया ना इसने। ये पता नहीं पहले गल्ले किसको दबाता है, पहले गल्ले नहीं खाता। चलो मैं इसको खिला देती हूँ ये पराठा। ये ऐसी एक्टिंग कर करके ही खाएगा, ऐसे तो खाता ही नहीं है ये। डुगू नहा रहा है भाई, डुगू नहा रहे हो तुम? देखो कितने मजे से नहा रहा है भाई धूप में, मतलब मस्त तरीके से। वो नहा लिया यहाँ पे। डुगू शरीर खुल गया इसका पूरा, सोएगा अब तो ये फटकार के। डुगू ना सामने वाले घर में, वो ना आ नहीं रहा यहाँ पे, ज़्यादा धूप आती है ना वो थोड़ा, इस वजह से वहाँ पे उसको लेके आती हूँ और आपको भी दिखाती हूँ। डुगू आजा, अले आजाओ आजाओ, सोना मुंद्रा आजा डुगू, आजा डुगू। चलो घर में, चलो चलो घर में, सामने वाले घर में चलो। चल इसको बॉल से खिलाऊंगी अब थोड़ी देर, इसकी इलेक्ट्रिक बॉल चार्ज होगी। ये किसकी बॉल है, ये किसकी बॉल है, ये किसकी बॉल है भाई, ये कि आ जाओ, लो बोलो दे, ये ले। क्या लेके जाना आप घुमाने को? नहीं जाएगा ये, नहीं जाएगा। गुस्सा देखो, कहाँ गुस्सा है, नहीं जाएगा ये, नहीं जाना। पापा का बेटा नहीं, नहीं है ये पापा का बेटा। मेरे पापा है, मेरे पापा है। मैं जा रही हूँ पापा के पास, पापा के पास जा रही हूँ मैं। सो गाइस इसी के साथ करते हैं इस ब्लॉग का एंड, फिर आपको न्यू ब्लॉग में मिलेंगे। डुगू के साथ में कुछ अच्छा सा ब्लॉग बनाएंगे इसके बाद। जब तक के लिए बाय बाय।